Good evening. हाँ जी ओके जी हाँ ये पहली बार मैं आईफा आ रही हूँ एंड इट्स अ वेरी सरियल फीलिंग क्योंकि हम हमेशा टी वी में देखते थे कि आईफा हो रहा है एंड आई नेवर यूज टू मिस आईफा एंड नाइट नाउ आई एम वॉकिंग द ग्रीन कार्पेट एंड इट फील्स लाइक अ ड्रीम यार सो आई एम रियली रियली हैप्पी राइट नाउ आई एम रियली ग्रेटफुल हाँ जी आई रियली वॉन्ट टू इन्जॉय द नाइट आई एम हियर टू जस्ट इन्जॉय द नाइट इन्जॉय ऑल द परफॉर्मेंसेज इट्स माई फर्स्ट टाइम एट आईफा एंड आई जस्ट वॉन्ट हैव अ ब्लास्ट जी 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 डेफिनेटली आई थिंक वी शुड जस्ट स्टॉप यूजिंग प्लास्टिक बॉटल्स मैं खुद अपनी स्टील की बॉटल कैरी करती हूँ अपने साथ व्हेनेवर आई ट्रैवल बी इट शूट बी इट माई जिम एनीवेयर सो अगर हम एक एक इंसान भी ये इनिशिएटिव लेगा तो हमारे एनवायरनमेंट पे बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ेगा एंड मैं अभी एक बीच ड्राइव पे भी गई थी जहाँ पर मैंने यू नो वी जस्ट क्लीन अप द बीच एंड उसमें 90% प्लास्टिक था सो इट रियली रियली ब्रेक्स माई हार्ट सो इफ वी कैन ऑल टेक दिस इनिशिएटिव ऑफ नॉट यूजिंग प्लास्टिक एट ऑल जी जी यू नो आरे जो है वो एक्चुअली लंग्स हैं हमारे बॉम्बे के एंड आई रियली इट ब्रेक्स माय हार्ट टू हियर दिस न्यूज़ एंड आई एम रियली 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 डिसअपॉइंटेड एंड आई एम रियली सैडन बाय दिस न्यूज़ बट वी स्टिल फाइटिंग आई थिंक वी ऑल आर स्टैंडिंग अप वी गो देयर एंड वी प्रोटेस्टिंग आई जस्ट होप समथिंग वर्क्स आउट एंड यू नो दिस थिंग इज अवॉइडेड इन सम वे ऑर द अदर थैंक यू सो मच थैंक यू जी हमारी शूट ऑलरेडी ख़त्म हो चुकी है अंग्रेजी मीडियम की एंड आई जस्ट कांट वेट फॉर ऑल ऑफ यू टू सी द फिल्म आई एम वेरी एक्साइटेड इट्स अ रियली रियली स्पेशल प्रोजेक्ट फॉर मी एंड ऑल ऑफ अस एंड होपफुली आई वी गेट टू शो यू समथिंग वेरी सून इधर अ पोस्टर और ट्रेलर और एनीथिंग थैंक यू हैव अ ग्रेट नाइट गाइस on the 18th, which is day after tomorrow. So I think it's just it's a chance for everyone to get together. There's always some really nice performances and there's a lot of fun energy and I think everyone's just gearing up for the big night. I'm very excited about the show on the 18th. I think it's going to be a magical night. IFA is always
there's always something unexpected that happens at IFA. There's always like some really memorable moment, and the performances and the acts which Shamak has done is really spectacular. Me and Shamak have worked on something which is really, really new. It's something I've never done before on stage, so I'm really looking forward to it. Thank you. This dress is by designer Julian McDonald. No, my act is alone. I'm performing solo, and I think there's some great performers. There's an amazing lineup of performers, and I think it's going to be a spectacular show. One more question. Absolutely. I think that basically what Prime Minister Modi Saab has done is an absolutely fantastic initiative. I think he really deserves all of our support. It is such an incredible initiative that he's launched, and it's very, very simple. Even if you do something as small as just not using plastic straws, not drinking from water in plastic bottles, like you can get, you know, a container, you can get so many nice containers which are available, it will make a huge difference. Kiska poster? I think it's looking incredible. I mean, that's such a fun series, and everyone is really, really looking forward to it. So I'm really looking forward to it. Because I can't hear you, there's a lot of noise. I don't know enough about the situation, what you're saying, but I think what we've already discussed is that we all need to do our bit to protect the environment. I think what we are seeing right now, what we just saw happen at the Amazon, is something which is really, really concerning. And I think now the problem is really coming so much in front of our face that we can no longer ignore it. So I think everyone needs to wake up and be very, very conscious of what is happening, because now it's come to the point where we will start seeing the adverse effects that it's going to have on us. Thank you, thank you, thank you. Sorry? Yes. Namaste to everybody. मेरा second appearance है IFA में, और सबसे पहली बार जब मैंने IFA में perform किया था, that was in 2014, जब मैंने राम चाहे लीला 2013 में गाया था, और I was nominated for singers category, और मुझे बहुत बहुत ही अच्छा लगा था जब मैंने IFA Rocks में 2014 में perform किया था, and this year
20वां साल आईफा का हम यहाँ पे सेलिब्रेट कर रहे हैं मुंबई में इंडिया में. आई कैन रियली बी हैप्पी लाइक हैप्पियर देन दिस एंड आई विल बी परफॉर्मिंग वन ऑफ द बेस्ट सॉन्ग्स ऑफ सलीम सरन सुलेमान. सो आई हैव बीन परफॉर्मिंग विद देम फॉर इयर्स नाउ एंड आज उनके साथ मुझे स्टेज पर एक ही मंच पे परफॉर्म करने का मौका मिल रहा है. दैट टू इन आईफा, दैट टू इन मुंबई, दैट टू इन इंडिया. सो आई एम रियली हैप्पी अबाउट दिस. जी बिल्कुल. इस बार इनफैक्ट मैं 2010 से मैं मुंबई में परफॉर्म करते आ रही हूँ ड्यूरिंग नवरात्रि एंड लास्ट ईयर आई वाज इन सूरत. दिस ईयर अगेन आई एम परफॉर्मिंग इन मुंबई एट गोरेगांव बांगुर नगर ग्राउंड. सो यू ऑल आर इनवाइटेड. आप ज़रूर से सभी लोग पधारिएगा. एंड इतने सारे लोग, इतने सारे गुजरातीज एंड स्पेशली मुंबई की अमेजिंग बात यह है कि नॉन गुजरातीज भी यहाँ पर गरबे खेलने के लिए, गरबे परफॉर्म करने के लिए आते हैं. सो आई रियली फील यू नो अमेजिंग अबाउट द डाइवर्सिटी दैट मुंबई हैज़ एंड द पीपल ऑफ मुंबई हैव. वैसे अंदर जो मैं परफॉर्म कर रही हूँ वो तो आई विल डेफिनेटली कीप दैट एज अ सरप्राइज. लेकिन मैंने 2018 में पिछले साल जो हुस्न परचम मैंने गाया था फॉर द फिल्म जीरो, आई विल सिंग दैट बिट फॉर यू. हाथ मेरा तो ये बाकी है, बात ना पाक बफा की है, संदली सी पुरवाई साथ है. तू है ना काम मोहब्बत में, मैं जलूं प्यार की शिद्दत में, धुंधली सी रुसवाई साथ है. काम तू आ जा मेरे, सोचना यार सवेरे, छोड़ दूंगी मैं घर पे, करता है क्यों गम. हुस्न परचम लहराया यार दमा दम दम, हुस्न परचम. थैंक यू, थैंक यू सो मच, थैंक यू. Subscribe to Biscuit TV and press the bell icon on your YouTube app and never miss another Bollywood update from Biscuit TV.